आज का दौर कंपटीशन का दौर है। हर कोई इस कंपटीशन की रेस में अपने आप को आगे निकालना चाहता है। अच्छी बात है। इसी पर एक मिडिल क्लास व्यक्ति ने बहुत सुंदर सी दो लाइनें कही है। जिंदगी उस दौर से गुजर रही है मेरे दोस्त, जहाँ पर आंखें कहती हैं कि सो जा, दिल कहता है कि तू रो ले, और सपने कहते हैं कि आगे बढ़, तुझे अभी बहुत कुछ करना है ना।